मोची का लालच। एक बहुत ही बड़ा सेठ था। उसका बहुत बड़ा मकान था। उस मकान के किनारे एक गरीब मोची अपनी छोटी सी दुकान खोलकर जूता सिलता था। मोची की एक अच्छी आदत थी कि वो जब भी जूते सिलता था भगवान के भजन गाता रहता था। सेठ हमेशा अपने काम में व्यस्त रहता था। वो कभी भी मोची के भजन पे ध्यान नहीं देता था। एक दिन अचानक से सेठ की तबीयत खराब हो गई। सेठ ने अपने इलाज के लिए बहुत बड़े बड़े डॉक्टरों को बुलाया, लेकिन कोई भी सेठ की बीमारी का इलाज नहीं कर सका। सेठ की तबीयत दिन प्रतिदिन और ज़्यादा खराब होने लगी। वह चलने फिरने में भी असमर्थ हो गया था। एक दिन जब वो अपने बिस्तर पे लेटा था तो उसे अचानक से मोची के भजन गाने की आवाज़ सुनाई दी। मोची के भजन सेठ को बहुत अच्छे लग रहे थे। वह भजन सुन के इतना मंत्रमुग्ध हो गया कि उसे ऐसा लगने लगा कि भगवान साक्षात उसके पास ही बैठे हैं। मोची के भजन सुनने से सेठ को बहुत आनंद मिलता है और वो भूल जाता कि वह बीमार भी है। देखते ही देखते सेठ बिल्कुल ठीक हो गया। एक दिन सेठ ने मोची को अपने घर बुलाया और मोची से कहा, मेरी बीमारी को बड़े से बड़ा डॉक्टर भी ठीक नहीं कर पाया, पर तुम्हारे भजन सुन के मैं पूरी तरह ठीक हो गया। सेठ ने मोची को धन्यवाद दिया और इनाम के रूप में उसे 50,000 रुपये भी दिए। मोची इतने सारे पैसे लेके बहुत खुश हुआ और अपने घर चला गया। पर मोची को उस रात नींद नहीं आई। वह रात भर यही सोचता रहा कि इतने सारे पैसों का वह क्या करेगा, क्या क्या खरीदेगा। साथ ही यह भी डर था कि कहीं उसके पैसे चोरी ना हो जाए। पूरी रात जगने की वजह से वह अगले दिन अपने काम पर भी नहीं गया। हर दिन का यही सिलसिला चलता रहा। मोची की दुकानदारी पूरी तरह से चौपट हो गई और वह भगवान के भजन भी नहीं करता था। जब ये चीज़ ज़्यादा बढ़ गई तब मोची को अकल आई। वह सेठ के घर गया और कहा, सेठ जी, आप ये अपने पैसे वापस ले लो। इन पैसों की वजह से मैं भगवान के भजन करना भी भूल गया। इन पैसों ने भगवान से मुझे दूर कर दिया। साथ ही मेरी दुकानदारी भी ख़त्म हो गई। और मोची वो पैसे लौटा के अपने काम में लग गया। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हम पैसे के चक्कर में इतना अंधे हो जाते हैं कि हम अपनों से ही दूर रहने लगते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, वीडियो अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।